ये तो कहते हैं ना कि जो अपाचे प्लेट डाल के उठाना होगा खास, ठीक है नहीं। हम नॉर्मल प्लेट डालेंगे खाली, लोहा प्लेट है, और एक एक्स्ट्रा प्लेट गिरा लेंगे लोहे वाली। तुम इसको उठान देगा ना कितना खाली हो जाएगा। ये जो अपाचे प्लेट है 900 रुपये जो आदमी को काम खराब करा रहे हैं ना, ये सब झूठ है, ठीक है नहीं। अब तुम देखना इसकी वीडियो। ये डाल दी नॉर्मल, एक ये डाल दी, ठीक, ये डाल दी। अब यहाँ पे तुम डबल डाल देना, डबल, खाली ओनली डबल। एक ये हो गई, एक ये हो गई। अब डाल देना ऐसे नॉर्मल वाले तरीके से। अब तुम देखना इसका उड़ान कितना ही होगा। अब देखना है गाड़ी कैसे उठेगी, ठीक है ना।